Hello everyone, welcome to my channel Health Education. So today I'm gonna talk about cough मतलब खांसी। जैसे कि हम जानते हैं सर्दियों का मौसम आ रहा है और इस मौसम में सर्दी जुकाम और खांसी जैसी समस्याएं होने लगती हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ खांसी कितने प्रकार की होती है और इसके लिए हम क्या क्या सेल्फ केयर कर सकते हैं। A cough is your body's way of responding when something irritates your throat or airway. खांसी एक प्रकार का बॉडी रिस्पॉन्स है। जब हमारे गले में इरिटेशन महसूस होने लगती है तो इस वजह से हमें खांसी होने लगती है। नाउ द टाइप्स ऑफ कफ। फर्स्ट है वेट कफ। एनी कफ दैट प्रोड्यूस म्यूकस फ्लेम, ऑलवेज अ साइन ऑफ वायरल एंड बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ऑल्सो नोन एज प्रोडक्टिव कफ। खांसते समय अगर गले में बलगम आता है तो इसे हम वेट कफ मतलब गीली खांसी कहते हैं। यह वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। नाउ ड्राई कफ। अ ड्राई और समटाइम टिकली कफ इज दैट डज नॉट ब्रिंग अप एनी फ्लेम और म्यूकस। इस खांसी में बलगम नहीं आता, इसे सूखी खांसी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्रूप कफ। Croup cough refers to upper airway infection which obstructs breathing and causes a characterized barking cough. जब श्वास नली में ऊपरी हिस्से में इन्फेक्शन होता है जिससे सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, इसे बार्किंग कफ भी कहते हैं। नेक्स्ट वूपिंग कफ। A highly contagious respiratory tract infection. It involves frequent and violent coughing that can make it hard for a person to breathe, also known as pertussis. श्वास नली में बहुत ज़्यादा संक्रमण हो जाता है जिससे बार बार और तेज़ी से खांसी होने लगती है, जिससे व्यक्ति को श्वास लेने में प्रॉब्लम होने लगती है। इसे काली खांसी भी कहते हैं। नेक्स्ट है एलर्जिक कफ। अस्थमा और एलर्जिक कफ आर टिपिकली कॉज्ड बाय स्वेलिंग और इरिटेशन ऑफ द एयरवे। जब श्वास नली में स्वेलिंग या इरिटेशन होने लगती है तो उसे हम एलर्जिक कफ कहते हैं। नाउ द कॉजेस। कारण। वायरसेस। जब गले में वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है तो इस वजह से भी खांसी हो सकती है। इरिटेंट्स। किसी भी तरह के पॉल्यूशन या केमिकल, इन वजह से भी खांसी हो सकती है। एलर्जीज एंड अस्थमा। कुछ लोगों को किसी तरह के फूड, फ्लावर या डस्ट, इनसे एलर्जी की प्रॉब्लम होती है जिस वजह से उन्हें खांसी हो सकती है। एसिड रिफ्लक्स। एसिड रिफ्लक्स होने से भी खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है। एसिड रिफ्लक्स पर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया है, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। रेस्पिरेटरी डिसीज़। किसी भी प्रकार की रेस्पिरेटरी डिसीज़ जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस, इस वजह से भी खांसी की प्रॉब्लम होती है। नाउ सेल्फ केयर फॉर कफ। ड्रिंक वार्म वाटर। गर्म पानी पीना है। इनहेल स्टीम। भाप ले सकते हैं। टेक टी। चाय पी सकते हैं जिसमें आप अदरक, तुलसी और लौंग मिलाकर बना सकते हैं और उसे पी सकते हैं। हनी। हनी ड्राई कफ के लिए बहुत हेल्पफुल है, तो आप हनी ले सकते हैं। सॉल्ट वाटर गार्गल। नमक पानी से आप गरारे कर सकते हैं। गो टू फिजिशियन। अगर आपको लंबे समय तक खांसी की प्रॉब्लम हो रही है तो आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।